من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فان خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعه ضلاله وكل ضلاله في النار اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ان الذين اتخذوا العجل سينالهم غضب من ربهم وذله في الحياه الدنيا وكذلك نجزي المفترين وقال اتى من قائل ان تنصروا الله ينصركم ويثبت اقدامكم وقال اتى من قائل وعد الله الذين امنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الارض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم امنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فاولئك هم الفاسقون وقال النبي صلى الله عليه وسلم بشر هذه الامه بالثناء والرفعه والنصر والتمكين فمن عمل عمل الآخرة للدنيا ليس له في الآخرة من نصيب أو كما قال صلى الله عليه وسلم مسجد محمدی باپو نگر کے قابل احترام ذمہ داران اور اسی طرح سے جمعیت اہل حدیث احمد آباد کے قابل احترام اراکین ذمہ داران منتظمین اس پروگرام کے منتظم کار ہمارے عزیز شباب نوجوان قابل احترام علماء فضلاء دعات مبلغین اس مسجد کے موقر امام و خطیب آپ تمام قابل احترام بزرگوں نوجوان ساتھیوں قابل احترام ماؤں اور بہنوں عزیز بچوں آج کے لیے اس عنوان کا انتخاب کیا گیا ہے بہت ہی زیادہ اہم اور ضروری حساس اور ایسے ہی فکر انگیز موضوع ہے موضوع کا اعلان آپ کے سامنے آ چکا ہے موجودہ دور میں مسلمانوں کی ذلت اور رسوائی کے اسباب اور جیسا کہ ہمیں منتظمین نے بتایا ہے کہ انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ ایک گھنٹے میں اس موضوع پر گفتگو ہوگی دعا کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اس موضوع کے سلسلے میں اللہ کی کلام کی آیات نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث اسی طرح سے سلف امت کے اقوال آثار یا ایسے ہی ان کی زندگیوں کے کچھ حوالوں اور نمونوں کی روشنی میں اس موضوع پر غور کرنے کی توفیق عطا فرمائے آمین رب العالمین اسی طرح سے اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اور آپ کو ذلت کے رسوائی کے پستی کے پسپائی کے ان اسباب سے نکلنے کے لیے کوشش کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور اسی طرح سے اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اور آپ کو ذلت اور رسوائی کے بدلے عزت شان و شوکت نصرت تمکنت غلبہ سترت وغیرہ کی زندگی جینے کی توفیق عطا فرمائے آمین رب العالمین اگر اس موضوع کے حوالے سے آپ کے سامنے گفتگو کی جائے تو حقیقت یہ ہے کہ قرآن کریم کی آیات میں ایسے ہی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث میں مسلمانوں کی ذلت اور رسوائی پستی خاری کے اسباب بہت زیادہ ذکر کیے گئے ہیں بہت سارے اسباب ہیں اور یہ اسباب آپ سوچیں گے کہ ہم بات ہی کر رہے ہیں کہ موجودہ دور میں مسلمانوں کی ذلت اور پستی کے اسباب کیا ہے تو قرآن کریم کے حوالے دینے کا کیا فائدہ ہے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سنتوں کے اور ایسے ہی امت کے اسلاف کے حوالے آج کل کے اس دور میں دینے کا کیا فائدہ ہے اس دور میں مسلمانوں کی ذلت اور پستی کے اسباب کیا ہے تو یہ غلط فہمی نہیں ہونی چاہیے یہ ذلت اور پسپائی ہے ہی اسی لیے کہ ماضی سے رشتہ ہمارا کمزور ہو گیا ہمارا ماضی بہت شاندار ہے ہم
हमारे असलाफ बड़ी अजमत और शान शौकत की बुलंदी की विफात की जिंदगी गुजारे हैं, उनकी रोशन तारीख हमारे सामने मौजूद है। किताबों के सफहात पर, तारीख के औराक पर हमारे असलाफ का शानदार माजी, अजमत वाला माजी, शान शौकत बुलंदी विफात सर उठा के जीने वाला माजी मौजूद है। ये तो तारी, तारी का मतलब आ गया है, था नहीं, आ गया है, हालात बदल गए, इसने हमारी हालत दी होगी तो गत है, दुर्गत है। नौबत यहां तक पहुंच गई कि आज हम बात करने पर मजबूर है कि हम जरीर है क्यों, कि खुद अपने आप में एक जिल्लत की बात है कि हमें अपनी हालत जार पर बिलबिलाने की नौबत आ गई, रोने की नौबत आ गई, और हम ये बात करने पर मजबूर हो गए कि आखिर हम क्यों जलील हो गए। कहीं ना कहीं एहसास हुआ है कि जलील हो गए, इसलिए बात करने लगे हैं कि जिल्लत क्यों आई है। और यह भी ठीक है कि कम से कम हम सोचें कि वाकई हमारी जिल्लत का माहौल है, पस्ती का आलम है, हमारी जो जिंदगी का माहौल है, हमारा जो मंजरनामा है दुनिया में, रुए जमीन पर दुनिया के खिते खिते चप्पे चप्पे में, वो जुल्लत और रुसवाई का शिकवा कर रहा है। तो अगर हम सोचें कि वाकई जुल्लत की जिंदगी जी रहे हैं, हमें इसे निकलना है, तो ये भी हकीकत में एक रोशनी की किरण है, रोशनी की किरण है, उम्मीद की किरण है। कुव्वते फिक्र अमल पहले फना होती है, फिर किसी कौम की शौकत को जवाल आता है। तो अगर फिक्र की बात आई है तो इंशाल्लाह तबारक व तआला हम जरूर कुछ ना कुछ अपने हालात तब्दीली की फिक्र करेंगे, अमल करेंगे, जरूर कुछ ना कुछ गौर करेंगे, और अल्लाह से दुआ करते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला हमें फिक्र अमल की तौफीक अता फरमाए। जबानी जमा खर्च करने, रिवायती दुरूस करने, रिवायती जलसे करने, इज्तिमात करने, अल्लाह तबारक व तआला इस मौजूदा दौर की इस लानत से बचने की तौफीक अता फरमाए। आगे ये रिवायत रह गई है, जलसे दुरूस प्रोग्राम, कोई उसका असर नहीं, कोई उसकी तब्दीली नहीं, ना इबादात में कोई इस्लाह, ना अकाइद में कोई इस्लाह, ना मामलात में कोई इस्लाह, ना बिजनेस तिजारत और कारोबार की बेएतदालियों में कोई तब्दीली, ना मुलाजमत की खियानतों में कोई तब्दीली, ना हुकूक की अदायगी के सिलसिले में कोई फिक्र। तो हालात तो बिगड़ेंगे, क्यों हालात बिगड़ गए? मौजूदा दौर में हालात अजमत और शान शौकत के नहीं, जिल्लत के हैं। ऐसा हो क्यों गया? हमारा ईमान है अल्लाह तबारक व तआला रब है कायनात का, जर्रा जर्रा उसके हुक्म और उसके इशारे और उसकी मशीयत का पाबंद है। कुछ नहीं होता बगैर रब्बुल जलाल की मशीयत की। हां, अल्लाह तबारक व तआला जालिम भी नहीं है, अल्लाह तबारक व तआला सराफा मुनसिफ है, आदल वाला है सराफा अल्लाह तआला। इसलिए ऐसे हमारे हालात बदल भी नहीं गए। मौजूदा हालात में हमारी जिल्लत, इसका मतलब माजी के हालात में अजमत थी हमारी। मेरे भाई की अल्लाह ला युगय्यिरु मा बिकौमिन हत्ता युगय्यिरु मा बिअन्फुसिहिम। अल्लाह तबारक व तआला कौमों के हालात को, किसी भी कौम के हालात को उस वक्त तक नहीं बदलता जब तक वो खुद अपने हालात को नहीं बदल लेते। हम अच्छे हालात हमारे थे तो अल्लाह तबारक व तआला ने हमें इज्जत और शान शौकत अता फरमाई थी। हमने अपने हालात बिगाड़ लिए, ईमान अकीदा अमल अखलाक किरदार सुलूक रहन सहन सब तबाह कर दिया हमने, तो अल्लाह तबारक व तआला की सुन्नत है कि ये सजा हमें भी देगी। और आदल और इंसाफ का आलम यह है कि अगर तौबा कर ले, रुजू कर ले, पलट जाए, हालत इजार में तब्दील कर ले, इस्लाह हाल करने की ठान ले, तो अल्लाह तबारक व तआला फिर हालात को बदल देगा, फिर ये जिल्लत खत्म हो जाएगी, अजमत और शान शौकत की जिंदगी गुजारे। ये अल्लाह तबारक व तआला का वादा है। तो बहरहाल ये बहुत बुनियादी नुकता है कि अल्लाह तआला इंसाफ करने वाला, जुल्म नहीं करता। हमने अपने हालात बिगाड़े तो अल्लाह ने हमारी हालत बदल दी। हमने अपना ईमान बिगाड़ा, अपना अमल बिगाड़ा, अपना सुलूक बिगाड़ा, हमने अपना रहन सहन बिगाड़ा, हमने कुरान से रिश्ता दूर किया, सुन्नत से रिश्ता दूर किया, दीन रिवायत और रसम के तौर पर जिंदगी में बाकी रखा, तो अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से सजा तो मिलेगी तुम्हें।
अल्लाह ताला की सुन्नत है। जहां हक है, सच्चाई है, दीन है, ईमान है, अमल सालेह है, वहां इज्जत है, शान शौकत है। जहां बेदीनी है, बदअकीदगी है, बिदात है, खुराफात है, हराम है, बदअमानियां है, बदकिरदारियां है, वहां अल्लाह तबारक व तआला की सुन्नत क्या है? अजान है, जिल्लत रुसवाई की मार है। ये अल्लाह तबारक व तआला का निजाम। वलन तजिद लिसुन्नतिल्लाहि तब्दीला, फलन तजिद लिसुन्नतिल्लाहि तब्दीला, वलन तजिद लिसुन्नतिल्लाहि तअवीला। हरगिज आप अल्लाह ताला के निजाम में सुन्नत में कोई तब्दीली और हेरा फेरी नहीं पाएंगे। अल्लाह तबारक व तआला का निजाम। भला अल्लाह तबारक व तआला को हमसे कुछ मिलना है क्या? मेरे भाई जो कुछ है हमारी हालत इज़्ज़त के लिए। और ये भी याद रखो, ये ज़िल्लत और रुसवाई की आखिरी मार हो कोई जरूरी नहीं है। सबक है, सबक सिखाना है, होश में लाना है, बेदार करना है कि सुधर जाओ, वरना और भी ज़िल्लत आएगी, और भी पस्ती आएगी मेरे भाई। इसलिए आइए अल्लाह के कलाम की चंद आयतें, अल्लाह के दीन की चंद हदीसें आपके सामने पड़ी गई और गुफ्तगू के ज़िम्मे में और भी बातें बहुत सारी आएंगी। देखें सबसे बुनियादी मसला क्या है, और मैं चाहता हूं कि बस पॉइंट वाइज बात करूं ताकि ज्यादातर बातें आपके सामने आ जाए और किसी मौजू पर बहुत लंबी बात ना करो। मेरे भाइयों, कुरान करीम की आयत करीमा हमने आपके सामने पढ़ी है, उसका तर्जमा, उसकी वजाहत आपके सामने होगी। एक हल्का सा मंजर अपने जहनों में लाए, उस दौर का, उस अहद का जो जाहिलियत के नाम से जाना जाता है, इस्लाम की आमद से पहले, इस्लाम की आमद से पहले, नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बेसत मुबारक से पहले, आपके सरे मुबारक पर ताजे नबूवत रखे जाने से पहले, क्या हालात अरब के उस खित्ते का, क्या हाल था मेरे भाई। अभी जिल्लत और रुसवाई की हम लोग बात करने जा रहे हैं, असबाब पर बात करेंगे, वो हालत कैसी थी, कोई कदर बाकी थी जिंदगी के अंदर, ईमान अकीदा आखिरी सतह की पस्ती, बेईमानी शिर्क कुफ्र इन्हिराफ जिंदगीयत इल्हाद आखिरी दर्जे तक का पहुंचा हुआ। और हजरत मोहम्मद, हजरत इब्राहिम खलीलुल्लाह अलैहिस्सलाम की तौहीद की जो दावत थी उसे नापैद कर दिया गया, उनकी जो सुन्नत थी, पाकीज़ा सुन्नत है, उनका जो पाकीज़ा तरीका था, उसे भी पूरे तौर पर मनियाबेक कर दिया। दुनिया परस्ती आखिरी सतह, हराम जुल्म ज्यादती इज्जत वाबरू की पामाली, मेरे भाइयों किसी भी पहलू पर आपको कोई भी अच्छी कदर नजर नहीं आती। फिर उन हालात में तब्दीली आई, वो हालात बदले, पस्ती खाली रुसवाई से निकाला अल्लाह तबारक व तआला ने उस कौम को। क्या असबाब थे, क्यों निकाला, कैसे निकले, कैसे वो इतनी पस्ती से निकलकर इतना बुलंदियों पर चले गए कि दुनिया उनके सामने मेरे भाइयों सर उठाने की हिम्मत नहीं करती थी। याद होगा हजरत रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अलैकुम मुसलमानों, तुम्हारे लिए रास्ते का दरमियानी हिस्सा है, तुम रास्ते के बीच में पूरी अजमत और शान शौकत से चलो, और दीगर जो ईमान और तौहीद की दौलत से महरूम है, कुफ्र शिर्क जिंदगीयत इल्हाद इन्हिराफ है ना, बनी इसराइल यहूदीयत ईसाइयत ये सब क्या होंगे, फस्तरूहुम इला अज़यक़िद्दरी, इनको रास्ते के किनारे भेज दो, इनके रास्ते तंग कर दो, मजबूर कर दो कि तंग होकर के किनारे होकर के जाए। बीच वाला रास्ता इस्लाम वालों का रास्ता है, बीच का रास्ता तौहीद और सुन्नत के पैरोकारों का रास्ता है। ये भी दौर था मेरे भाई, लेकिन ये हालात बदले। अब सवाल पैदा होता है कि वो बुरे हालात जो नेक हालात में तब्दील हुए, अच्छे अजमत और शान शौकत की जिंदगी आई, उसके पीछे क्या रास्ता, नबी मोहतरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद, कुरान करीम की दावत, सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत, तौहीद का आलम बुलंद किया गया, शिर्क के जर्रे जर्रे का खात्मा किया गया, बुत परस्ती और माजी में जो जाहिलियत की
कुफरी आशिर किया जो कदरे थी उन्हें पूरे तौर पर कुचल करके खत्म किया गया, तौहीद को खालिस किया गया, हर तरह की मिलावटों से तौहीद को पाक किया गया और तौहीद खालिस खालिसम मिन कल्बी सिदकम मिन कल्बी एकदम सुथरी तौहीद जिसमें एक जर्रा शिर्क की मिलावट ना हो, तब उस अकीदे को लोगों ने अपने गले लगाया, अल्लाह ताला ने फिर जिल्लत से निकालकर आजमत और शान शौकत अता फरमा दी। मनमानी नफ परस्ताना हवस के मुताबिक जिंदगी गुजारते थे, अल्लाह तबारक व तआला ने अपने नबी को भेजा, लोगों ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कौल को, आपके फेल को, आपकी तकरीरात को, आपके फतवों को, आपके फैसलों को, आपकी तालीमात को गले लगाया। उसे माल का नुकसान हो जाए, उसे भावनाएं, उसे तमन्नाएं कुचल जाए, उससे जज्बात का खून हो जाए, बर्दाश्त लेकिन मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के आगे हम किसी चीज को नहीं ला सकते। ये वो सबक था जिसकी वजह से अल्लाह तबारक व तआला ने इज्जत और शान शौकत अता फरमाई। अच्छा, तो एक बिल्कुल सरसरी इशारा था, अब मैं बराह रास्त में दाखिल होना चाहता हूं इस मौजू में और फिर हम एक दो तीन चार वो जो असबाब है उसे बयान कर दें। सबसे पहले जो जिल्लत की वजह है मुसलमानों में, जिल्लत की, रुसवाई की, खारी की जो वजह है वो है शिर्क और बदअकीदगी। इस्लाम के नाम लेवा, इस्लाम किसी रस्म का नाम नहीं है, इस्लाम तौहीद खालिस का नाम है, इस्लाम सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गले लगाने का नाम है, इस्लाम इस्तिस्लाम का नाम है, ताबेदारी का नाम। जैसे रब जलाल का हुक्म आया चुप गए, जैसे नबी का फरमान आया चुप गए। जब बंदा कहता है अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्न मुहम्मदर रसूलुल्लाह, गवाही देता हूं कि अल्लाह के सिवा कोई सच्चा इबादत के काबिल नहीं और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल। माना क्या होता है? गवाही देता हूं कि अल्लाह के सिवा कोई सच्चा इबादत के लायक कोई नहीं है, कोई भी नहीं है माबूदे बरहा। तो इसका मतलब यह कि अब इस कलमे के पढ़ने के बाद तक, बाद से लेकर आखिरी सांस तक बंदा अगर इबादत का कोई काम करेगा तो रब्बे जलाल के लिए करेगा, रुकू अल्लाह के लिए, सच्चा अल्लाह के लिए, क्याम अल्लाह के लिए, तवाफ अल्लाह के लिए, दुआ अल्लाह तबारक व तआला के सामने, खौफ अल्लाह से, उम्मीद अल्लाह से, इस्तिगासा अल्लाह से, इस्तियाना अल्लाह से, फरियाद सब कुछ अल्लाह तबारक व तआला से। एक जर्रा किसी गैर अल्लाह किसके सामने नहीं करेगा। ये उसी वक्त तय हो जाता है, उसी वक्त ये इकरार तय हो जाता है जब हम कहते हैं अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह। मेरे भाइयों, ना कोई शजर, ना कोई हजर, ना कोई कबर, ना कोई कुछ भी नहीं, कोई गैरुल्लाह नहीं। वज्तनिबुत्तागूत अनिबुदुल्लाह वज्तनिबुत्तागूत, अल्लाह की इबादत करो और सारे अल्लाह के अलावा से अपने आप को बचाओ। तागूत से कुल्लु मा उबिदा मिन दुनिल्लाह मिन बाबूदिन और मुताइन और मतबूइन, मेरे भाई कोई भी अल्लाह के सिवा किसी की भी इबादत और बंदगी नहीं करनी है। अदना हो, आला हो, नबी हो, वली हो, पीर हो, फकीर हो, खुर्शीद हो, कोई भी हो, रब्बे जुलजलाल की इबादत में नबी मोहतरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी शरीक नहीं किया जा सकता। ये अकीदा होता है तब जब हम कहते हैं अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, जब कहते हैं मोहम्मद रसूलुल्लाह, तो माना यह होता है कि अब जब मोहम्मद अल्लाह के रसूल है तो कुछ खबर नहीं दे रहे हैं, कोई हम खबर नहीं दे रहे हैं, न्यूज नहीं सुना रहे कि मोहम्मद अल्लाह के रसूल ने आपको बता दी। ये इकरार है, इकरार जबान से निकला, इसका माना समझ में आया, दिल के अंदर बैठा और अब इसके मुताबिक जिंदगी गुजारना। मोहम्मद अल्लाह के रसूल है, आज की तारीख से जब से मैंने कहा मोहम्मद अल्लाह के रसूल है, अब इसके बाद से जो भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खबर देंगे आपको, आपकी सारी खबरों में सच्चा मानूंगा, आपकी सारी खबरों में जो भी आप बताएंगे आपको मैं सच मानूंगा, चाहे आपने माजी की खबर दी हो कि ऐसा ऐसा हो चुका है, चाहे आप हाजिर की खबर दे रहे हो या आप मुस्तकबिल में होने वाली चीजों की खबर दे रहे हो। जैसे अल्लाह के नबी ने फरमाया दज्जाल आएगा, नुज़ूल ईसा होगा, महदी का ज़ुहूर होगा अलैहिस्सलाम, हम हर चीज पर यकीन करेंगे। नंबर दो, मोहम्मद अल्लाह के रसूल ने क्या मतलब, अब अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम जो कुछ भी हमें हुक्म देंगे उसे हम करेंगे। नंबर तीन, जिस चीज से भी मना करेंगे उसे बाज आ जाएंगे। नंबर चार, अब जो भी इबादत और बंदगी का शरीयत का काम करेंगे वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कौल फेल और आपके बताए हुए तरीके के मुताबिक करेंगे।
ना अपनी तरफ से कोई चीज निकालेंगे जिसको बिदअत कहते, जिसको ख्वाहिशात नफसानी कहते, और ना मखलूब होकर मासियत और गुनाह के काम की जुरत करेंगे। दोनों से अपने आप को बचाएंगे। ये होता है ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह माना। तो अब ये हमने इकरार किया हुआ है और यही माना है इस्लाम का। इस्लाम रिवायतों में नहीं कि इस्लाम रिवायत में ही कलमा पढ़ा हुआ है, बाप दादा परदादा ऊपर सब मुसलमान थे इसलिए हम भी मुसलमान हैं, और सारे कबर शजर हजर नबी वली सब की इबादत तो बंदगी हो रही। इस रिवायत का नाम इस्लाम नहीं, माफ कीजिएगा मेरे भाई, इसकी कोई गुंजाइश नहीं शरीयत के अंदर। आइए वो आयत करीमा जो आपके सामने पेश की गई, अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है इन अल्लज़ीन तखज़ुल इजल सयनालुहुम ग़ज़बुन मिन रब्बिहिम व ज़िल्लतुन फिल हयातिद दुनिया وَكَذَلِكَ نَجِزِ الْمُفْتَرِينَ। आयत करीमा नस है, एकदम नस, ज़रीह नस यानी ज़रीह दलील है, पॉइंट पर एकदम क्लियर। ज़िल्लत क्यों आएगी? ज़िल्लत मौजूदा दौर में मुसलमानों की ज़िल्लत और ख्वारी की ज़िल्लत और रुसवाई के असबाब। अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है यकीनन जिन लोगों ने बछड़े को अपना माबूद बना लिया, यकीनन जिन लोगों ने बछड़े को अपना माबूद बना लिया, सयनालुहुम ग़ज़बुन मिन रब्बिहिम, बहुत जल्द उन्हें अल्लाह तबारक व तआला का ग़ज़ब अपनी लपेट में दे देगा, अल्लाह के ग़ज़ब की मार पड़ेगी। वह ज़िल्लतुन फिल हयातिद दुनिया, और दुनियावी जिंदगी में जिल्लत पकड़ेगी, जिल्लत। भाई किसी को इनकार हो सकता है? जबरदस्ती तो नहीं साबित की जा रही है बात कि जिल्लत का सबब क्या है? पहला शिर्क करना, बदअकीदगी, जिन्होंने बछड़े को माबूद बना लिया। आयत करीमा का सियाक, उसका बैकग्राउंड और पस मंजर क्या है? हजरत मूसा और हारून अलैहि सलाम का वाकया पूरा, जब गए तूर है कि नहीं, अल्लाह ताला ने बुलाया, पहले 30 दिन फिर 40 दिन कर दिया गया उसको, उधर गए हजरत हारून को जिम्मेदारी दे दी कि कौम के हालात पर नजर रखना, और इधर शैतान ने वरगलाया और बछड़ा बना के दे दिया सोने या तांबे पीतल का, और उसके बाद सबको उसकी इबादत में लगा दी। अल्लाह ने साफ फरमाया जिन लोग, यकीनन जिन लोगों ने बछड़े को माबूद बनाया है, अल्लाह की इबादत का हक अल्लाह से छीन कर बछड़े को दे दिया, या अल्लाह के हक के इबादत में बछड़े को शरीक कर दिया, बहुत जल्द उन्हें अनकरीब उन्हें अल्लाह ताला की तरफ से, उनके रब की तरफ से गजब आएगा। वह ज़िल्लतुन फिल हयातिद दुनिया, दुनिया की जिंदगी में ज़िल्लत आएगी, रुसवाई, पस्ती, पसबाई, कोई कीमत नहीं, कोई वकार नहीं, कोई हैसियत नहीं। किसी जमाने में बच्चे कहते थे कि मुसलमान का मूली और गाजर की तरह का काटे जा रहे हैं, कोई हैसियत नहीं होगी, मेरी कोई हैसियत नहीं। अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया, तो दो बातें हो गई ना, अल्लाह ताला की तरफ से गजब आएगा और दुनियावी जिंदगी में, दुनियावी जिंदगी में जिल्लत आएगी, जिल्लत, पस्ती। दुनिया की कोई ताकत जिल्लत से हटा नहीं पाएगा, निकाल नहीं पाएगा। ये इत्तेफाक की मामला थोड़ी ना कि जिल्लत आ गई हमेशा शान से रहे, आज एक दिन जिल्लत आ गई, इत्तेफाक की मामला नहीं है, मार है अल्लाह की, गजब की मार है, जिल्लत की वईद और धमकी अल्लाह तबारक व तआला ने दी। और मैं ये कह रहा था कि कोई कह सकता है ये तो हजरत मूसा और हारून के जमाने का वाकया है, आप इसको यहां क्यों बयान कर रहे हैं? हाँ, अल्लाह ताला ने आगे उसका जवाब दे दिया, वह कहता है लेकिन नजीज़ुल मुफ्तरीन, हम शिर्क करने वालों को ऐसे ही बदला देते हैं। मूसा और हारून की कौम ने गलती सिर्फ की थी क्या? वही गलती तुम दोहराओगे, तुम्हारा भी वही असर होगा, अगली नस्लें, उसके बाद की नस्लें, उसके बाद की नस्लें, और उसके बाद ये दौर हमारा। वकदालिका नजिजिल मुफ्तरीन, झूठे और झूठों पर इफ्तिरा करने वालों पर हमारी तरफ से ऐसे ही अल्लाह ताला फरमाता है अजाब आएगा, हम यही बदला देंगे। झूठ इफ्तिरा करने वाले, झूठ करने वालों पर यही अंजाम मेरे भाइयों होगा उनका, यही बदला, यही जजा उनको मिलेगी। आयत करीमा एकदम सही है, अगर शिर्क है तो जिल्लत साथ साथ में, शिर्क निकालना जरूरी है। अब मैं अगर बात करूं तो बात लंबी हो जाएगी मेरे भाइयों, इस्लाम के नाम लेवाओं के यहां शिर्क कितना ज्यादा पाया जाता है, कितना शिर्क पाया जाता है। मन तबर्रका बिशजरतिन व हजरतिन व
क्या नहीं बच्चा, क्या क्या नहीं होता मेरे भाइयों। मस्जिदें वीरान है और मजारात पर भीड़ लगी हुई है, और अगर मस्जिदों भरी भी होंगे तो क्या फायदा ऐसे अकीदे से। याद है ना आपको हजरत इमाम इब्ने तैमिया रहमतुल्लाह अलैह की सीरत, तातारियों का जो हमला, तातारियों की जो यूरिश बल्कि शाम और दिवश वगैरह के उस इलाके पर। मैं आपको इशारा करना चाहता हूं मेरे भाइयों, हुआ क्या था, जब तातारियों का हमला हुआ तो कौम शोर मचा कि इसका मुकाबला करने के लिए बाहर निकलो, ललकारी जब ललकारो कौम को। इब्ने तैमिया रहमतुल्लाह अलैह इमाम थे, मुदर्रिस थे, दाई थे, फाजिल थे, जुराई, कहा आप ललकारिए कौम को, बाहर निकलना होगा वरना तातारी पूरे तौर पर तहस नहस कर दे। हजरत इमाम ने तैमिया रहमतुल्लाह ने क्या कहा, कोई फायदा नहीं, इस भीड़ से तुम्हारा कुछ भला होने वाला नहीं, इनके अंदर खाली, इनका ईमान, इनका सीना जो है ना वो शिर्क से भरा हुआ है, ये शिर्क करने वाली कौम बाहर निकलेगी मुकाबला करने के लिए तो पूरे तौर पर मलिया मेट कर दी जाएगी, नेस्त नाबूद कर दी जाए। इसलिए आज मुकाबला मत करो बल्कि आज इसका दिफा करने की कोशिश करो, वो भी चले जाए यहां से, लगाने का कोई फायदा नहीं। अभी काम क्या है, इनको तौहीद का सही सबक पढ़ाओ, इनके सीनों के अंदर से शिर्क और कुफ्र की बदअकीदगी की खलासतों को बाहर निकालो ताकि इनके सीने तौहीद के लिए खालिस हो जाए। अल्लाह तबारक व तआला बड़ी जल्दी से नुसरत और मदद फरमा देगा, कोई मसला नहीं। लेकिन शिर्क करने वाली कौम इस हाल में कभी तातारियों का मुकाबला नहीं कर सकती। आज समझ रहे कि नहीं समझ रहे, जिल्लत ही का सामना करना पड़ेगा, जिल्लत ही अंजाम बन जाएगा, इसलिए इससे बचने की जरूरत है। तो शिर्क पहली चीज है, और इस वाले से बहुत सारी बातें हैं, हमने अर्ज किया कि बहुत लंबी गुफ्तगू किसी रुकते पर लेकर इशारा करना है। हमें चाहिए अपने ईमान अकीदे की सलामती की फिक्र करें, अल्लाह की रुबूबियत, अल्लाह की तौहीद, अल्लाह ताला के अस्मा और सिफात का जो हक है तौहीद का, और सबसे बड़ा मसला तौहीद उलूहियत और इबादत का मसला है, हमेशा का मसला है। लोग अल्लाह तबारक व तआला से रोजी मांगेंगे, लोग अल्लाह तबारक व तआला से बारिश मांगेंगे, सब कुछ करेंगे, लेकिन सब झुकाने के लिए अल्लाह तबारक व तआला के दर को छोड़कर या अल्लाह ताला के दर के साथ साथ कब्रों मजारों का भी चक्कर लगाएंगे, आस्थानों का भी सर टेक देंगे, वहां भी रुकू करेंगे, वहां भी सत्य करेंगे, वहां भी कब्रों का तवाफ करेंगे। मेरे भाइयों, अल्लाह तबारक व तआला इस्लाम के नाम लेवाओं को सच्ची तौहीद पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए, आमीन या रब्बल आलमीन। बगैर तौहीद के कभी भी नुसरत, मदद, तमकिनत, शान शौकत कभी मुमकिन नहीं, मिल नहीं सकती है कभी, याद रहे। उसी वक्त अल्लाह तबारक व तआला इज्जत और शान शौकत से नवाजेगा जब ये पेशानियां खालिस अल्लाह तबारक व तआला के लिए झुकेंगी। अल्लाह ताला को कोई इतना अजीज नहीं है कि अल्लाह का हक इबादत का एक जर्रा किसी को दे दिया जाए, याद रहे ये वो हक है जिसमें कोई साझीदार नहीं, कोई शरीक नहीं। इसलिए इसको इतना प्योर करने की जरूरत है जैसे अल्लाह ताला ने फरमाया है, शैयन और आहदन, कुछ भी नहीं होना चाहिए, अल्लाह की तौहीद की शराकत और किसी की भी शराकत नहीं होनी चाहिए। अल्लाह की इबादत करो और उसकी इबादत में कुछ भी शरीक न ठहराओ। और فَمَنْ كَانَ يَرْجُو لِقَاءَ رَبِّهِ فَلْيَعْمَلْ عَمَلًا صَالِحًا وَلَا يُشْرِكْ بِعِبَادَةِ رَبِّهِ أَحَدًا। अपने रब की इबादत में किसी को भी शरीक न ठहराओ, जब तक ये शैयन और अहदन से अल्लाह ताला को पाक नहीं करोगे तब तक तुम्हारी तौहीद खालिस नहीं हो सकती। मेरे भाइयों, तो शिर्क और बदअकीदगी जिल्लत का सबसे पहला सबब है। अब इसके साथ दुनिया की सारी खूबियां आपके पास मौजूद हैं, आप कारोबार हलाल का करें, लेन देन एक नंबर का करें, समझ रहे, नमाज की पाबंदी भी करें, कुरान की तिलावत भी करें, सबके हुकूक भी अदा करें, सब करते रहे, यही नहीं रातों को तहज्जुद और क़ियामुल लैल भी करें, आप तस्बीहात और अस्कार का पहाड़ खड़ा कर दें, लेकिन ये खलल हमें कभी भी इज्जत नहीं दिखा सकता, नहीं दिला सकता। तो एक सबब थे, दूसरा सबब क्या है, दूसरा सबब है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत से बगावत, सुन्नत से
बगावत। जब तक उम्मत की जिंदगियों में सुन्नत नहीं रहेगी खालिस, बिदात ख्वाहिशात अहवा नफ्स परस्ती मनमानी जैसी जो जैसा जो जिसका जो जी चाहता है सब करता है, सबको दीन बना दिया, अपनी तरफ से तैयार किया दीन, अपनी तरफ तैयार किया दीन, ये भी करो सवाब, ये भी करो सवाब, ये भी करो सवाब, ये भी करो सवाब, कोई कुरान में दलील है, सुन्नत में दलील है, सहाबा ने किया, ताबीन ने किया, ना इम्मा ने किया, ना 100 साल में कोई अता पता, ना 200 साल में कोई अता पता, ना कोई 300 साल में अता पता। आगे जाओ 300-400 साल के बाद कभी आपको कोई मिलती है उसको दीन बना रखा। यह हालत है हम लोगों की, इस्लामी मुस्लिम समाज और कौम की हालत है मेरे भाइयों। बहरहाल आइए दलीलों पर बात करें। कुरान करीम की आयत करीम में अल्लाह तबारक व तआला ने इस नुक्ते पर बात इरशाद फरमाई, और ये पसमंजर है गज़वे उहुद का। इसका पसमंजर है गज़वे उहुद का। अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है, अवलम्मा असाबतकुम मुसीबतुन कद असबतुम मिथलैहा قلتم أن هذا قل هو من عند أنفسكم إلى آخر الآية। अल्लाह तबारक व तआला ने इस पसमंजर को अच्छी तरह समझे, अच्छी तरह पसमंजर को समझे बिल्कुल, और भी जल्दी भी समझे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो इस्लामी तारीख की दूसरी बड़ी जंग की थी उसका नाम उहुद है। शव्वाल सन 3 हिजरी में जंग हुई थी। मामला क्या हुआ था बिल्कुल आप सरसरी तौर पर समझे कि जंग बद्र में भी मुसलमानों का नुकसान हुआ, मुशरिकीन का नुकसान हुआ, उहुद में भी मुसलमानों का नुकसान हुआ और कुफार का भी नुकसान हुआ। उस मसला क्या हुआ था, मसला यह हुआ था कि जब उहुद में मुसलमानों की पसपाई हुई, मुसलमान मारे गए और खालिद बिन वलीद ने घूम करके हमला कर दिया, तीरंदाज अपनी जगह से उतर गए, फतल मच गई, बहुत सारी जानें चली गई, नबी मोहतरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हमला कर दिया गया, आपके दांत जख्मी हो गए, आपके रुखसार के अंदर खौत की कलियां धस गई जिससे आंख लहूलुहान हो, पूरा मंजर आप जानते हैं। जब ये हालत हो गई ना बस्ती की तो मुसलमान बहुत परेशान हुए, मुसीबत आ गई, परेशानी आ गई, बड़ा अजीब गरीब हालत हो गई, बड़ी अजीब गरीब। मुसलमानों ने शिकवा किया बहुत हालत खराब हो गई, अल्लाह के नबी मुसीबत कहां से आ गई, ऐसा तो नहीं था, इतनी जानें चली गई, इतना नुकसान हो गया, नबी जख्मी हो गए वगैरह। अल्लाह तबारक व तआला उसी मंजर को बयान करता है, अवलम्मा असाबतकुम मुसीबा कद असबतुम मिथलैहा, क्या जब तुम्हारे ऊपर मुसीबत आई जिसका 2 गुना मुसीबत तुम दूसरों पर डाल चुके थे, यानी जंग बद्र में तुमने दोहरा नुकसान किया था मुशरिकीन का और उसका आधा नुकसान जो है वो उहुद में हुआ, तो तुम कहते हो कुल अवलम्मा असाबतकुम मुसीबत कद असबतुम मिथलैहा कुल तुम अन्ना हाजा, तो तुम कह रहे हो कि अल्लाह के नबी ये कहां से आ गया, ये मुसीबत कहां से आ गई, ये परेशानी कहां से आ गई, ये अजाब हम पर कहां से मुबतला हो गया, हमारे ऊपर उतर गया, हम लोग मुसीबत मुबतला कहां से हो गए, अन्नाहा कहां से आ गया है। अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कुल हुवा मिन इंदी अनफुसिकुम, अल्लाह के नबी को जवाब दे दीजिए हुवा मिन इंदी अनफुसिकुम, ये सब कुछ तुम्हारे अपने करतूत का नतीजा है, तुम्हारे अपने करतूत का नतीजा है, तुम ही ने काम किया है जिसकी सजा तुम्हें मिल रही है। क्या हुआ था मेरे भाइयों, 50 तीरंदाजों को जबल रुमात पर अल्लाह की नबी के साथ सलाम मुकरर किया था कि नहीं किया, सहाबी रसूल की सरकर्दगी में है ना 50 तीरंदाज, हम लोग हारे या जीते, माले गनीमत जमा करने लगे, कुछ भी होने लगे, तुम लोग अपनी वो जगह छोड़ करके वहां से नहीं, लेकिन सुन्नत का हुक्म रसूल का मेरे भाइयों छोड़ना उनके लिए बड़ा खतरनाक साबित हुआ। हुक्म रसूल की पाबंदी होनी चाहिए थी, मुसलमान पाबंद रहे, 50 तीरंदाज चले रहे, बरसाते रहे, लेकिन जब देखा कि सारी मुशरिकीन की फौज भाग चुकी है और सब एकदम है ना निकल चुके हैं, तो आप सोचा कि अब तो मैदान हमारे हाथ में है, क्या परेशानी है, चलो लोग माले गनीमत इकट्ठा करने लगे, हम लोग भी उतर जाए और माले गनीमत जमा कर ले जल्दी जल्दी, अब तो जंग खत्म हो चुकी है।
जैसे तीरंदाजों को वहां से गायब देखा खालिद बिन वलीद ने, मौका गनीमत समझा और 200 सवारों को लेकर के एक दस्ता बड़ी तेजी के साथ पलटे और पीछे से ऐसा हमला कर दिया, सामने से पहाड़ और पीछे से 200 सवारों का लश्कर पिस करके कुचल करके मुसलमान रह गए। मेरे भाइयों, चंद सहाबा, 11-12 सहाबे के राम तीरंदाज ऊपर, बाकी बचे पक्के सब नीचे उतर गए। हुक्मे रसूल की मुखालफत, सुन्नत छोड़ने का नतीजा, फरमाने नबी की मुखालफत करने का नतीजा क्या हुआ? वो जीती हुई जंग मेरे भाइयों हार में, शिकस्त में, पसवाई में तब्दील हो गई। वो इज्जत और शान और शौकत जो जो हो चुकी थी, मिल चुकी थी सुन्नत की मुखालफत करने की वजह से, उस जिल्लत और रुसवाई में तब्दील हो गई। और उसकी बहुत सारी मिसालें, एक दो मिसालें नहीं है, बहुत सारी मिसालें, लेकिन हमें बहुत लंबी बात नहीं करनी, हमें समझना है कि मौजूदा दौर में जिल्लत और पसपाई के पस्ती के असबाब क्या। मेरे भाइयों, सुन्नत रसूल की मुखालफत, ये तो हुक्म रसूल की मुखालफत होगी। अब इससे आगे बढ़कर के एक काम और है, वो क्या है? वो है एक ऐसी चीज जिसका दीन से कोई लेना देना नहीं, उसके बारे में इतनी जुरत करना कि उसे दीन का हिस्सा बना देना, सवाब का काम बना देना, नेकी का काम बना देना, अज्र मिलेगा वकीदा बना देना। वो मासियत थी, वो क्या थी? वो हुक्म रसूल की मुखालफत मासियत थी, वो नाफरमानी थी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। और अब आगे बढ़ करके लोग क्या करते हैं? नई चीज दीन में निकालते, बिदात, बिदात निकालते हैं। मेरे भाइयों, क्या सुन्नत को छोड़कर, हुक्म रसूल को छोड़कर के मुखालफत करने के नतीजे में क्या इंसान को इज्जत मिल सकती है? जिल्लत मुकद्दर बन जाती। तो आप बताइए कि कोई शख्स अगर दीन के नाम पर कोई नई चीज पैदा कर दे और उसे अजर सवाब का जरिया बना दे, तो क्या उसे कभी अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से इज्जत और शान शौकत मिल सकती है? तो बदतरीन किस्म का जुर्म है, बदतरीन किस्म का जुर्म है। एक बिदत निकालने वाला, ईजाद करने वाला हमेशा गुनाहों पर गुनाह लादता रहता है मुसलसल। जितने लोग उस पर अमल करेंगे उस बिदत पर, सबके सब गुनाह मेरे भाइयों का बोझ उसके सर पर, उसके पृष्ठ पर लगता चला जाएगा। बिदतों की मजम्मत के हवाले से बहुत सारी बातें आप जानते हैं, मुझे तफसीलात में नहीं जाना है, चंद निकात और चंद पॉइंट्स पर आपके सामने बात करनी। तो इस बात को अच्छी तरह से समझें। अच्छा, अभी तौहीद और सुन्नत की बात आपके सामने आ गई। अल्लाह की तौहीद छोड़ करके शिर्क और कुफ्र करने की वजह से, और सुन्नत छोड़ करके मासियत और बिदात करने का अंजाम क्या है? जिल्लत, रुसवाई, पस्ती, पसपाई, ये अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से कहना है। कुरान करीम की सूरत नूर की एक आयत करीम आपके सामने पढ़ी गई, उसको बहुत अच्छी तरह से जहन में रख के अपने पल्ले बांध में, एकदम ऐलान है रब्बे ज़ुल्जलाल का। अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है, वअल्लाहु अल्लज़ीना आमनू मिनकुम वअमिलुस सालिहात, तुम में से जो लोग ईमान लाए हैं और नेक अमल किया, तुम में से जो लोग ईमान लाए और नेक अमल किया, दो शर्तें याद रखना, ईमान और अमल सालेह। मुस्लिम उम्मा पर नजर डाल करके देखो, मुसलमानों की मौजूदा दौर में मुसलमानों की जिल्लत, मौजूदा दौर के मुसलमानों की हालत ज़ार पर नजर डाल करके देखो और देखो कि ईमान किस कदर पाया जाता है, अमल सालेह की क्या हालत, कितना ईमान है, कितना अमल सालेह है, मुझे बताओ जरा, अंदाजा लगा करके देखो। दो शर्तें बहुत कड़ी हैं, अल्लाह तबारक व तआला इन दो शर्तों के साथ वादा फरमाता है, तीन वादा, शर्तें दो हैं और वादे तीन हैं, बड़ा अजीम शान पैगाम अल्लाह के कलाम का। तो ये दो शर्तें, उसके बाद अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है, लयस्तखलिफन्नहुम फिल अर्ज कमस्तखलफल्लजीन मिन क़ब्लिहिम, जरूर बिज़रूर अल्लाह तबारक व तआला लोगों को, इन ईमान और अमल सालेह करने वालों को अल्लाह वादा फरमाता है, क्या? जरूर भी जरूर अल्लाह तबारक व तआला उन्हें रुए जमीन का जानशीन बनाएगा, रुए जमीन का मालिक बनाएगा, रुए जमीन की हुकूमत और इख्तदार अल्लाह तबारक व तआला का फरमाएगा। कम अस्तखलफ अल्लजीन मिन क़ब्लिहिम, जैसे इनसे पहले वालों ने जमीन के अंदर खिलाफत और जानशीनी पाई थी और उस बुल के इस रुई जमीन पर अपने हुकूमत और इख्तदार के साथ जिंदगी गुजारते थे, समझ रहे? तो लयस्तखलिफन्नहुम, जरूर भी जरूर अल्लाह तबारक व तआला उन्हें रुई जमीन की जानशीनी अता फरमाएगा, जैसे इससे पहले वाले जानशीन थे।
इससे पहले वाले कौन? जाओ अंदाजा लगा करके देखो कौन है। आयत करीमा को अपराध की तफसीर उठा करके देखेंगे तो आपको मिलेगा। इस्लामी तारीख के अदवार की तरह इशारा है, रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर की तरह इशारा। मेरे भाइयों, अल्लाह तबारक व तआला ने आगे क्या फरमाया, लयस्तग़लिबन्नहुम फिल अर्ध मस्तग़लबल लदीन मिन क़ब्लिहिम वला युमक्किनन लहुम दीनहुम अल्लज़ी इरतदा लहुम। और जरूर भी जरूर अल्लाह तबारक व तआला तुम्हारे दीन को ताकत और कुव्वत अता फरमाएगा। तुम्हारे दीन को अल्लाह तबारक व तआला ताकत और कुव्वत, तमकिन युमक्किन तमकीन, जमा देगा अल्लाह तबारक व तआला जमीन में तुम्हारे दीन को, बसा देगा, आबाद कर देगा, मजबूत कर देगा। अल्लज़ी इरतदा लहुम, उस दीन को जिसको अल्लाह ने तुम्हारे लिए पसंद कर लिया। कौन सा दीन है भाई? अल्लाह का पसंदीदा दीन कौन सा? अल्लाह तबारक व तआला इस्लाम को, तुम्हारे दीन को ये जमीन में पुख्ता और मजबूत कर देगा, जमा देगा, उसकी जड़ों को अल्लाह तबारक व तआला ठोस कर देगा। दूसरा वादा, एक तो तुम्हें रूए जमीन की खिलाफत, जानशीनी, रूए जमीन का इख्तदार, इख्तियार अल्लाह तबारक व तआला तुम्हें अता फरमाएगा। नंबर दो, दीन इस्लाम को मजबूत कर देगा, पुख्ता कर देगा, जिस दीन को अल्लाह ने तुम्हारे लिए पसंद कर दिया। नंबर तीन, अमना, और जरूर भी जरूर अल्लाह तबारक व तआला उनके खौफ को अमन और शांति से बदल देगा। खौफ को अमन और शांति से बदल देगा। खौफ है जान न ले ले कोई, खौफ है माल न छीन ले कोई, खौफ है आबरू पर हमला न कर दे कोई। घर में कैसे रहे, सफर कैसे करें, हजर में कैसे रहे, रात में कैसे, रात कैसे कटेगी, दिन का क्या होगा, कैसे जाए कैसे आए, बदमनी है अल्लाह तबारक व तआला वादा फरमाता है दो शर्तों के साथ, ईमान और अमल सालेह, दो शर्तों के साथ कि अल्लाह ताला तुम्हें दुनिया में इस्तिख़लाफ़, जानशीनी अता फरमाएगा, तुम्हारे दीन को अल्लाह मजबूत कर देगा, पसंदीदा दीन इस्लाम को। नंबर तीन, अल्लाह तबारक व तआला तुम्हारे खौफ को, डर को अल्लाह अमन शांति से बदल देगा। देखा आपने तीन वादा, अब हमको और क्या चाहिए? हमें दुनिया में इस्तिख़लाफ़, जानशीनी मिल जाए, दीन इस्लाम गालिब हो जाए और अल्लाह तबारक व तआला अमन और शांति अदा फरमा दे, हर तरह का खौफ और डर काफूर हो जाए, खत्म हो जाए, और क्या चाहिए? इससे बड़ी अमन की दौलत से बढ़कर के, इस्तिखलाफ की दौलत से बढ़कर के और इस्लाम के खलबे की दौलत से बढ़कर के क्या चाहिए? और ये वादा है, और आयते करीमा पर गौर करो, सब ताकीद के साथ है। सब क्या है? लयस्तखलिफन्नहुम, बिल्कुल जरूर भी जरूर, वला युमक्किनन्न लहुम दीनहुम, ताकीद के साथ जरूर भी जरूर। नंबर तीन, वला युबद्दिलन्नहुम, जरूर भी जरूर अल्लाह तबारक व तआला, एकदम यकीनी है अल्लाह का वादा है। और फिर उसके बाद अल्लाह ने फिर उस चीज को दोहरा दिया, किसको? वही अकीदे की इस्लाह को। अकीदे का बिगाड़ भाई नहीं चलेगा, एकदम अकीदा खालिस होना चाहिए, शिर्क नहीं होना, खालिस अल्लाह की इबादत बगैर शिर्क की। याद रहे, ये सब वादा जो किया जा रहा है, गलबे का, तमकिनत का, मजबूती का, शान शौकत का, इज्जत का जो वादा किया जा रहा है, इस शर्त के साथ, या बुदू नी, ये लोग मेरी इबादत करें, लायु शरीको नी शेगा, मेरे साथ कुछ भी शरीक नहीं ठहराएंगे, तो भी एक चीज उन्हें मिल सकती है। ये वादा इसी शर्त के साथ है कि मेरी ही इबादत करें, मेरे साथ किसी को शरीक न ठहराए। इसके बाद जो कुफर करेगा वो यकीनन अल्लाह तबारक व तआला के नाफरमानों में से होगा। मेरे भाइयों, आयत करीमा बहुत अजीम शान है, अल्लाह की तरफ से यकीनी वादा है, यकीनी वादा है। और दुनिया की तारीख ने, दुनिया ने, तारीख गवाह है कि दुनिया ने अपने माथे की निगाहों से ये मंजर देखा है, इस्लाम का गलबा था, जब जानशीनी थी, जब अमन और शांति दुनिया में गालिब थी, बदअमनी का कोई मामला नहीं था। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सही बुखारी वगैरह की रिवायत में पूरा तफसील, तफसीली बात मौजूद है पस मंजर, खब्बाब बिन अरब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की रिवायत में। मेरे भाइयों, जब मुसलमान तंग आ गए, मुशरिकों के कुफार के जुल्म और सितम से परेशान हो गए, तो आकर के अल्लाह के नबी से शिकायत करने लगे, अल्लाह के नबी बहुत परेशान है, बहुत जुल्म चल रहा है, बहुत अजियत बहुत ज्यादा दी जा रही, बर्दाश्त से बाहर है, हमारे बस में नहीं कि हम बर्दाश्त कर सके। अल्लाह के नबी, अब तो बस अल्लाह से दुआ कर दीजिए, अल्लाह से दुआ कीजिए, अल्लाह से मदद मांगिए, अब बर्दाश्त और सब्र का दामन भर चुका है,
अला तदुल्लाह लना अला तस्तिरुल्लाह तस्तनसिरुल्लाह लना, क्या आप हमारे लिए अल्लाह तबाराक व तआला से दुआ नहीं फरमाएंगे? अल्लाह के लिए दुआ कर दीजिए, क्या आप हमारे लिए अल्लाह तबाराक व तआला से हुजरत का सवाल नहीं करेंगे कि अल्लाह मदद फरमा दे, मदद फरमा दीजिए, अल्लाह से मदद की दुआ कीजिए हमारे लिए। अब बर्दाश्त से बाहर है, क्या करें, जान का खतरा है, माल का खतरा है, रोज मारा जाना, पीटा जाना, गलियों में घसीटा जाना, क्या नहीं हो रहा अल्लाह के नबी, आप बताइए क्या होगा? अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फिर समझाया, तसल्ली दी, तुम लोग इतना जल्दी परेशान हो गए, इतने जल्दी परेशान हो गए, अल्लाह की कसम है तुमसे पहले कौमों के लोग इसी तौहीद के नतीजे में, इसी एक अल्लाह की इबादत और बंदगी के नतीजे, शिर्क और बुत परस्ती से तौबा कर लेने के नतीजे में बड़े जुल्म ढाए गए उनके ऊपर। किसी किसी कौम ने तो शिर्क तौहीद पर आने की वजह से तौहीद परस्तों को क्या किया मालूम आपको? तौहीद परस्तों को लोहे के आरे से चीर करके दो टुकड़ा कर दिया। अब कितने लोगों को तो तौहीद के नतीजे में लोहे की कंघियों से खींच कर नोच करके उनके गोश्त को अलग और हड्डियों को अलग कर दिया गया, लेकिन उसके बावजूद भी अपनी तौहीद को अपनी तौहीद से समझौता करना गवारा नहीं किया। ये बेसब्रेपन का जो तुम मामला कर रहे हो ये मुनासिब नहीं तुम्हारे, बेसब्रेपन का इजहार करना तुम्हारे लिए दुरुस्त नहीं। माजी की तारीख क्या, तो तौहीद के नतीजे में बड़ी कुर्बानियां तुमको देनी पड़ेगी, लेकिन तौहीद से समझौता कभी नहीं करना। इससे कभी किसी सूरत में मेरे भाइयों इसे नजरअंदाज कर देने की कोशिश नहीं करना, ये तुम्हारे लिए बिल्कुल रवा नहीं। उसके बाद अल्लाह के नबी ने फरमाया, अल्लाह की कसम वो दिन दूर नहीं है जब अल्लाह तबारक व तआला इस दीन को मुकम्मल करके रहेगा। लयुतिम्मन्नल्लाहु हादल अम्रा, जरूर जरूर अल्लाह तबारक व तआला इस दीन इस्लाम को अंजाम तक पहुंचा करके रहेगा, मुकम्मल करके रहेगा। हत्ता यसीर राकिबु मिन सनआ इज़ा हज़र मौत ला यखाफ़ अला नफ़सिही। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ने फरमाया, वो दौर भी याद करो जब आदमी घोड़े पर सवार होकर के पूरी शान शौकत के साथ खुलेआम दिन की रोशनी में सनआ से लेकर हज़र मौत तक का सफर करेगा। मेरे भाई, ला यखाफ़ अहदन इल्लल्लाह वज़ीब अला ग़नमिही, उसे किसी बात का खौफ नहीं होगा, उसे डर होगा तो सिर्फ अल्लाह तबारक व तआला का डर होगा, या डर होगा तो अपनी बकरियों पर भेड़ियों के हमला करने का डर होगा, लेकिन अपनी जान का कोई हमला नहीं होगा कि कोई दम हो कि उसकी जान पर हमला कर दे कोई, उसके माल पर हमला कोई कर दे, उसकी आबरू के साथ कोई खिलवाड़ कर दे, इसका कोई डर नहीं होगा। 2000 किलोमीटर का आदमी सफर करेगा तने तनहा, वो दिन दौर नहीं। आपने बात फरमाई, वला किन न कुल दस्ता जिलून, लेकिन तुम जल्दी कर रहे हो, बहुत जल्दी मचा रहे हो, कब मदद आएगी, कब मदद आएगी, जल्दी कर रहे हो, सबर करो तौहीद। तो मेरे भाइयों, इज्जत और शान शौकत के लिए तौहीद जरूरी है, कुर्बानियां देनी पड़ेंगी तौहीद के लिए, तब अल्लाह तबारक व तआला शान शौकत देगा। अच्छा खैर, आगे बढ़ते, उसके बाद हमें क्या समझना है, उसके बाद हमें यह समझना है इखलास, दिखावा लिल्लाह, दिखावा, रियाकारी, नमूद, शोहरत, दुनिया तलबी, पब्लिसिटी, मीडिया पर नाम, जिल्लत का बहुत बड़ा सबब है, याद रखना जिल्लत। बहुत सारे लोग बड़ी नेकियां करते हैं लेकिन ऊपर पहुंचने से पहले मीडिया तक ही वो रह जाती है। हाजी साहब हज करने के लिए जाते हैं, घर से निकलने से लेकर वापस आने तक 2000 फोटो उनके निकाले जाते हैं, सोशल मीडिया पर नजर किए जाते हैं। इसीलिए हज करने के लिए अल्लाह ने हुक्म दिया, दुनिया को बताने के लिए फोटोग्राफी चलती रहती है। अब तो इतनी हद हो गई है कि उल्टा चलते हैं लोग, उल्टा चल चल करके सामने वाले ग्रुप की फोटोग्राफी कर वीडियोग्राफी करते, सारी दुनिया रुख लेकर के चलती मताफ के ऊपर, एक आदमी कैमरा चलाने के लिए उल्टा चल रहा तवाफ कर रहा होता है। बगैर कैमरे वाला हज करके पेश करो तो शायद अल्लाह कबूल फरमाए। ये रियाकारी, ये दिखावा, ये नमूद, ये शोहरत, ये चर्चा, ये दौलत, मेरे भाई, इंसान को कहां तक लेकर के जाए? अल्लाह का जो, अल्लाह के दीन का जो काम आखिरत के लिए होता है, अल्लाह की रिजा के लिए होता है, उसे अगर कोई शख्स दुनिया को दिखाने के लिए करता हो, दुनिया पाने के लिए करता, शोहरत नामो नमो जो भी चीज दुनिया ही है ये, इसको पाने के लिए अगर कोई आदमी वो काम करता है, जिसको करके आखिरत कमाई जाती है, जिसको करके आखिरत में
ज़खीरा इकट्ठा किया जाता है, तो ऐसे शख्स को जो कुछ मिलना था, नाम, चर्चा, शोहरत, पब्लिसिटी, वो सब दुनिया ही में मिल जाएगी। लैसा लहू फिल आखिरति मिन नसीब, आखिरत में ऐसे शख्स के लिए कोई हिस्सा नहीं। अल्लाह के नबी ने क्या फरमाया, बशिर हाज़िहिल उम्मा, अल्लाह तबारक व तआला ने नबी से फरमाया, अल्लाह के नबी अपनी उम्मत को बशारत सुनाइए, खुशखबरी, आधिल उम्मा, इस उम्मत को बशारत सुनाइए, खुशखबरी दीजिए, बिसनाई व रिफअती व नसरी व तमकीन, अल्लाह के नबी इस उम्मत को बशारत दे दीजिए, सना, चमक तमक की खुशखबरी सुना दीजिए, चमक तमक है ना, शान और शौकत, गाड़ियां चमचमाती हुई है कि घर देखते रह जाओ, निगाह न टिके, ऐसे आप समझ ले इस बात को, बिसना चा चमक तमक की बशारत सुना दीजिए, वरिफाह बुलंदी की, बस बसंत बुलंदी की, रिफात ऊंचाई की, बुलंदी की बशारत सुना दीजिए, वह नस्र अल्लाह की मदद की बशारत सुना दीजिए, अल्लाह की मदद रुकी इस उम्मत हो, वह तमकीन और इसकी बशारत सुनाई कि अल्लाह तआला दुनिया में ताकत और कुव्वत से नवाजेगा। ये बात अल्लाह के नबी को अल्लाह ने फरमाई, आप इस उम्मत को बशारत सुनाई, उसके बाद वो बात फरमाई तो जो मैंने पहले आपसे कही, जो दुनिया जो आखिरत के लिए कोई अमल, जो अल्लाह को राजी करने का कोई अमल होता है, आखिरत का अमल दुनिया को दिखाने के लिए करेगा, उसके लिए आखिरत में कोई हिस्सा नहीं है। जो यहां उसे पब्लिसिटी मिल गई, मिल गई, इसमें मस्त हो गया, हो गया, मगन हो गया, मगन हो गया, खुश हो गया, अपनी दुनिया ने देखा, इधर से मुबारकबाद, इधर से कमेंट, इधर से तबसरे, आदमी मस्त हो जाता है कि वाह इतनी तारीफें हो रही मेरी कारकर्दगी की, दुनिया को दिखाने के लिए किया था, तब तो खुश हो जाओ, आखिरत में अल्लाह तबारक व तआला के यहाँ इसका कुछ मिलने वाला नहीं है। और ये हज की मिसाल तो बतौर मिसाल आ गई, वरना अक्सर मामला ऐसे ही है। आज आदमी ये भी नहीं चाहता किसी को 500 रुपया दे तो बगैर कैमरे के दे, इल्ला माशा, हर आदमी सोचता है कि कभी रिकॉर्ड में आना चाहे, क्या ये रियाकारी नहीं है मेरे भाइयों, रियाकारी दिखावा है ये। इन्नल्लाहा ला यक्बलु मिनल अमल इल्ला मा काना खालिसा वब्तुगिया बिही वजहुल्लाह, अल्लाह तबारक व तआला बंदे का कोई अमल कबूल नहीं फरमाता सिवाय उस अमल के जो खालिस अल्लाह तबारक व तआला के लिए किया गया हो, वब्तुगिया बिही वजहुल्लाह, और उसके जरिए अल्लाह तबारक व तआला की रिजा तलाश की गई, वरना जो कोई बुरी तलाश की गई। क़यामत की रियाकारी करने वाले, दिखावे करने वाले, जब अल्लाह तआला से बदला, जजा, सवाब, नेकी मांगेंगे, अल्लाह फरमाएगा मेरे लिए तो किया ही नहीं तुमने, जाओ जिसको दिखाने के लिए तुमने किया था, जाओ उससे बदला मांगो, हल तजीदू इंदहुम जजा, अगर उनके पास बदला उतना मिलता है तो जाके ले लो, तुमने उन्हीं के लिए तो किया था, मेरे लिए तो किया नहीं था, फिर भी कहां बदला होगा। इन अल्लाह तय्यिबुल लायक, अल्लाह तो पाक है, पाक ही कबूल फरमाता है, ये मिलावटों वाली इबादत अल्लाह ताला को मंजूर, रियाकारी दिखा, एक तो हम अमल नहीं करते, और अमल कभी थोड़ा बहुत करते भी हैं तो दिखावे की नजर हो जाता है। सवाल ये कि आखिरत में लेके क्या जाएंगे, और बदले में अल्लाह दुनिया में कैसी इज्जत देगा हमको उसे। उसके अलावा मेरे भाइयों, बदआमालियां, हमारी बदआमालियां कभी हमें इज्जत की राह नहीं चला सकती, बहुत ज्यादा बदआमालियां, बहुत ज्यादा बे इंतहा, इतनी बदआमालियां हैं कि उसका अंजाम जिल्लत ही है। और मैं आपको एक दो बातें बयान करता हूं इस हवाले से, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की हदीस है, आप याद करें, इसमें अल्लाह के नबी ने फरमाया था, इदा तबायातुम बिल ईना واخذتم اذناب البقر ورزيتم بالزرع وتركتم الجهاد سلط الله عليكم ذلا لا ينزعه عنكم حتى ترجعوا الى دينكم। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अजीम शान हदीस, सारी उम्मत को झिझोड़ने के लिए काफी है हमारे 2 नंबर 4 नंबर 6 नंबर के कारोबार, हराम हलाल की तफरीक के बगैर, सूद आए आने दो, रिश्वत से आए आने दो, चोरी से आए आने दो, हड़प गड़प करके खमन करके आना है आने दो, दिश करके आता है आने दो, जैसे आ सकता है आए, लेकिन आने दो। सरती अलैकुम समान, एक दौर ऐसा आएगा, लम बालिल मरु मिन अइन अखذ المال هل اخذه من حلال ام من حرام, एक दौर आएगा, आदमी इस बात की परवाह ही नहीं करेगा कि उसकी इनकम कहां से हो रही है, क्या उसकी इनकम का रास्ता हलाल का रास्ता है या हराम का रास्ता, उसे परवाह होगी तो आने की होगी, आए
इनकम हो, बैलेंस हो, अच्छा से अच्छा घर रहे, अच्छी से अच्छी गाड़ी रहे, बैलेंस रहे, प्रॉपर्टी रहे, शान शौकत रहे, स्टेटस ऊंचा होना चाहिए। नंबर एक का हो चाहे दो तीन चार, कमाई कहीं से भी हो लेकिन मकान ऊंचा होना चाहिए। लोग कहते भी आजकल की दुनिया में तो दौलत ही की बुनियाद पर इज्जत मिलती है, तो दौलत नहीं तो इज्जत कहां से मिलेगी? तो उसके लिए बहरहाल कुछ ना कुछ करना पड़ेगा। अच्छा, कारोबारी लोगों का एक तबका इतना ज्यादा आजाद हो गया है दुनिया परस्ती में, देखिए देखा और मिलावटों की इस दुनिया के अंदर, वो कहता है कि भाई आजकल के इस दौर में कहां सूद रिश्वत से आदमी परहेज कर पाएगा, आजकल तो कारोबार में सब करना ही पड़ता है, हलाल है कोई बात नहीं। अरे ये उससे ज्यादा जिल्लत का सबब है कि आदमी हराम समझ करके, गलती समझ करके वो काम करता हो, बनिस्बत इसके कि आदमी उसको हलाल समझ करके करता हो। मेरे भाइयों, ये बहुत बड़ा जुर्म है कि एक चीज को आदमी हराम ना समझे, हराम की गंदगी और उसकी खलासत, उसकी खबासत जहन से निकल गई हो, आप उसको हलाल समझ करके करता हो। हालात ऐसे हैं, दौर ऐसा है, दुनिया ऐसी है वैसी है, हिसाब आपको अकेले देना है, अकेले दुनिया के हवालों से कोई नजात नहीं पा सकता, रब जलाल के सामने पेशी अकेले अकेले होगी। कोई साथ नहीं आने वाला। और जिस बच्चे के लिए हराम कमा करके बैलेंस करते हो ना, कुछ हमारे बुजुर्ग माफ कीजिएगा कहते हैं हमारी जिंदगी तो कट गई है, बच्चों के लिए कुछ करना है, एक नंबर दो नंबर जैसे कुछ कर दो भाई, ऐसा लगता है कि अप्पा तो लिखवा के आए थे अल्लाह के पास से इतनी इतनी रोजी मिल गई और बेटा बेचारा भूल गया, लिखवा के आया नहीं। अरे वो भी लिखवा के आया अल्लाह तबारक तआला, उसकी रोजी भी लिखी हुई है मेरे भाई, आपको इतनी परवाह करने की क्या जरूरत है? आप परवाह हलाल की करें, बस हलाल की करें, हलाल सबक दें, हलाल तरबियत दें, हलाल खाने पर इत्तेफा करने की तरबियत दें। मेरे भाइयों, सबका लिखा हुआ कि नहीं लिखा हुआ? सबका लिखा हुआ है। चार महीने गुजरते हैं, जब रिस्क, जब अल्लाह तबारक तआला रूह खोलता है तो चार बातें लिखी जाती है, उसमें से एक क्या है, उसका रिस्क भी लिखा जाता है कितना है। इन अल्लाह खलक कुल नफ्स फखलक हयातहा व ममातहा व रिस्कहा व मसाइबहा, सुनन मुस्तफा अहमद वगैरह की रिवायत में अल्लाह के नबी ने फरमाया कि अल्लाह तबारक तआला ने हर नफ्स को पैदा किया तो उसकी मौत को भी लिखा, उसकी जिंदगी को भी लिखा, उसकी रोजी को भी लिखा, उसकी जिंदगी में आने वाली मुसीबतों को भी लिखा, सब लिखा हुआ अल्लाह तबारक तआला। तो इतनी परवाह हराम हलाल की तमीज खत्म करके आदमी कुछ भी करता है। मेरे भाई, अफसोस के साथ कहना पड़ता है, बहरहाल ये हो गई बात। तो पहली चीज क्या, इजा दवाया तुम बिल ईना, जब तुम लोग ईने का कारोबार करोगे, ईने का कारोबार सूद की एक शक्ल का कारोबार है और ये बतौर मिसाल है। नबी के जमाने में ईना था, आज ईना के अलावा 100,000 शक्लें हराम इनकम की बन चुकी है, वो सब इसके अंदर शामिल है। जब तुम ईना यानी हराम कारोबार करोगे, मिलावटों वाला कारोबार करोगे, मशरूब कारोबार करोगे, नंबर एक ये गुनाह है। क्या है वो? ये गुनाह है, इधर तबाइया तुम बिल्कुल, जब तुम्हारा आपस का लेन देन कारोबार बे शिरा लेन देन खरीद करो ईने की बुनियाद पर होगा, यानी हराम की बुनियाद पर होगा, नंबर एक। नंबर दो, वह अखर तुम अजनाब बकार, और तुम गायों की दुमों को पकड़ लोगे। उन लोगों के बारे में कहा गया है मेरे भाइयों जो खेती बाड़ी करने वाले लोग हैं, जो हमेशा हल चलाते हैं, है ना, गायों की दुम पकड़ करके उसे अपने हल को आगे ले जाने के लिए, खेतियों को जोतने के लिए अपने गायों की दुमों को पकड़ करके रखते हैं। यानी वो खेत वाले जिनके पास खेत और जमीन वगैरह बहुत ज्यादा होती है और उसी की लालच में दिन रात लगे हुए रहते हैं, उन्हें और किसी चीज की परवाह नहीं होती, उनके बारे में अल्लाह के नबी। नंबर तीन, अल्लाह के नबी ने फरमाया रज़ीतुम बिज़्ज़ा, और तुम खेती बाड़ी से मस्त रहोगे, खुश रहोगे। खेती बाड़ी यानी गल्ला, इनकम कितनी, पैदावार कितनी ज्यादा हुई, इसी में खुश है, एक टन हुआ इस साल, दो टन हुआ, और इतने में बिकेगा और इतना आएगा, इतना बचेगा, मंडी ऐसी है वगैरह, वो रजी तुम किसरा, और तुम खुश रहोगे अपनी खेती बाड़ी पर। आखिर में वो तरफ तुम जिहाद, और तुम जिहाद छोड़ दोगे। अब जिहाद का टर्म आता है तो पहले दिमाग में मार धाड़ आ जाता है, जबकि ये तो बाद में है, इसके लिए तो बड़े टर्म है, बड़ी कंडीशन है, बड़ी शराइत है, बहुत समाना लगेगा वो टाइम आने में।
लेकिन वो जिहाद जिसकी शुरुआत एकदम पहले होती है उसे हाथी भूल जाता। सबसे पहले जिहाद अपने नफ्स से करने की जरूरत है, नफ्स से, अपनी नफ्स से, इस पापी नफ्स से जिहाद करो जो आपको हराम चलाकर खाने पर आमादा करता है, जो आपको हलाल पर इक्तिफा नहीं करने देता, जो आपको शिर्क पर ले जाता है, जो आपको अल्लाह की तौहीद से दावत पर आमादा करता है, जो आपको इबादत से रोकता है, जो आपको जुल्म और ज्यादती पर आमादा करता है, जो आपको दुनिया के हिर्स और हवस और लालच पर लगा देता है, इस कदर लगा देता है कि तुम्हारे दिल से दुनिया की मोहब्बत भर जाती है और आखिरत का खौफ जाता रहता है, उस पापी दिल से जिहाद करो। मेरे भाई, सबसे बड़ा जिहाद कौन सा है? अपने नफ्स से जिहाद करना। अल जिहाद बिन नफ्स, नफ्स से जिहाद करना। नफ्स बलवामा, नफ्स अम्मारा, नफ्स मुतमईना का जिक्र याद करो। जो नफ्स अम्मारा बिस्सू है, बुराई का हुक्म देने वाली जो नफ्स है, उससे लड़ना सबसे पहले जरूरी है कि नहीं जरूरी है? इसीलिए किसी कहने वाले की बात नकल करके अल्लामा अल्बानी रहमतुल्लाह अलैह ने कहा था कि तुम बहुत ज्यादा बात करते हो दुनिया में हुकूमत कायम करने की, इस्लामी निजाम कायम करने की। ये खारजियों वगैरह का मिजाज, और बहुत कहते हैं जो लोग जो ना बहुत ज्यादा इस मामले में तहम्मुस और बहुत ज्यादा बहादुरी जाहिर करते हैं, हुकूमत कायम करने की बात करते हैं, खिलाफत कायम करने की बात करते हैं, ये सब करके इस्लाम को, मुसलमानों को बदनाम करते हैं। खिलाफत और इस्लाम कायम करने से किसी को इनकार नहीं है, लेकिन उसका चयन क्या है? तुम्हारी जिंदगी में तौहीद का नाम और निशान नहीं है, तुम शिर्क में डूबे हुए हो, तुम्हारे यहाँ फराइज की पाबंदी नहीं है, तुम्हारे घर के अंदर मुनकरात की भरमार है, तुम्हारे बच्चों की कोई तरबियत नहीं है, तुम्हारे पास फराइज की पाबंदी नहीं है, तुम अपने दरमियान अपने हुकूक को अदा करने के लिए तैयार नहीं हो, संजीदा नहीं हो। मेरे भाइयों, बात करते हो हुकूमत कायम करने की, अकीमु दौलतल इस्लाम फी कुलूबिकुम तकुम लकुम फी अर्दिकुम। इस्लाम की हुकूमत पहले अपने सीने में कायम करो, अपने सीने में कायम करो, यहां कायम हो जाएगी तो तुम्हारी जमीन पर भी कायम हो जाएगी। सीना शिर्क से भरा हुआ है, बहुत सारे नारे लगते हैं सुबह शाम, है कि नहीं? हाँ, इख्वानी और खारजियों को आप जानते हैं उनका नजरिया कैसा है, लेकिन पूरी दावत में, पूरे लिटरेचर में सब मिलेगा, नहीं मिलेगा तो खालिस तौहीद का कोई लिटरेचर नहीं मिलेगा। कौन सी हुकूमत कायम होगी बगैर तौहीद के? भाई मुझे बताओ, अगर बगैर तौहीद की हुकूमत कायम करनी है तो कायम ही है शिर्क वाली हुकूमत, तो क्या कायम करना है आपको? अंबिया नाम अकीम कहते हैं कि अकीम दीन तफरकूफी, अल्लाह का दीन कायम करो, तफरका मत करो। दीन कायम करने का क्या मतलब है? दीन कायम करो, तौहीद कायम करो, ईमान खालिस कायम करो, अल्लाह की खालिस इबादत और बंदगी का निजाम कायम करो। तुम्हारे पास एक लिटरेचर नहीं खालिस तौहीद का, तुम तौहीद की बात, तुम दावत हुकूमत की बात करते हो। बरगलाने वाला काम है ये, उकसाने वाला काम है। अल्लाह के बंदों को अल्लाह की खालिस तौहीद की दावत दो, दावत दो, शिर्क से तौबा करके सच्चे तौहीद पर वो आए, बिदात से निकलकर अल्लाह के नबी की खालिस सुन्नत पर जिंदगी गुजारे। अल्लाह ताला हालात को बदलने वाला है इंशाअल्लाह तआला। ये हमारा काम है, हमारी दावत के अंदर तौहीद और सुन्नत का कोई पता नहीं, इल्ला माशाअल्लाह। हम बार बार इस बात को कहते हैं कि अल्लाह के फजल करम से जमात अहले हदीस वाहिद जमात है जो इस बात का ऐलान कर सकती है कि हमारी दावत अल्लाह की खालिस तौहीद की दावत है, हमारी दावत खालिस नबी की सुन्नत की दावत है, बिदात से बेजारी की दावत है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पर सबसे पहले अमल करने वाले सहाबा ताबीन तबे ताबीन की सीरत की दावत है। और दुनिया में इसका कोई सच्चा दावा हकीकत की बुनियाद पर नहीं कर सकता। मेरे भाई, मुनकरात की बात चल रही, ये हदीस आपके सामने आ गई। अल्लाह के नबी ने फरमाया, ये चार चीजें तुमने सुन ली, सल्लल्लाहु अलैकुम जुल्लन, जब तुम्हारा ये हाल हो जाएगा, हराम कारोबार, खेती बाड़ी है ना, उसके अलावा जानवरों की तुम, उसके अलावा जिहाद से कोई लेना देना नहीं। बार बार मैं कहता हूं, जिहाद वो दंगा नहीं, वो आतंक नहीं, वो फसाद नहीं। जिहाद का मतलब आतंक, फसाद, जान माल आबरू को पामाल करना नहीं है। जिहाद मुकद्दस लफ्ज है जो फितने और आतंक को, दंगे को, जान माल आबरू को पामाल करने के लिए नहीं, बल्कि उसकी हिफाजत करने के लिए इस्लाम के अंदर आया है।
लोगों ने दंगे और फसाद को खात्मा नाम दे दिया है। सालिमों ने इस्लाम को भी बदनाम किया, मुसलमानों को भी बदनाम किया, आज भी हमारे नौजवानों को बरकराने की कोशिश की जाती है, इनकी वजह से इस्लाम बदनाम हो रहा है, जिहाद बदनाम हो रहा है। याद रखो इस बात को, कोई गुंजाइश नहीं एक जर्रा भी किसी की जान माल और आबरू की बिना वजह किसी की जान और जान माल और आबरू की मेरे भाई पामालू की इस्लाम में कोई गुंजाइश नहीं, किसी को हक नहीं पहुंचना। मैं आपसे अर्ज कर रहा था अल्लाह के नबी ने क्या फरमाया, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो होगा क्या तुम्हारा हशर, अल्लाह तबारक व तआला तुम्हारे ऊपर जिल्लत मुसल्लत कर देगा। क्या मुसल्लत कर देगा भाई, जिल्लत मुसल्लत कर देगा, पूरे तौर पर पैवस्त कर देगा, फिट कर देगा जिल्लत तुम्हारे ऊपर, और फिर हटेगा कैसे, जिल्लत का वो धब्बा जाएगा कैसे। अल्लाह के नबी ने फरमाया कोई रास्ता नहीं, कोई रास्ता ही नहीं, कोई शॉर्टकट नहीं, ला यंज़िउहु अनकुम, उस जिल्लत को अल्लाह ताला तुमसे नहीं हटाएगा। कब तक नहीं हटाएगा, हत्ता तर्जिउ इला दीनिकुम, जब तक कि तुम फिर से पलट कर अल्लाह के दीन की तरफ ना आ जाओ। सोचो कि वही बेदीनी, वही रंगरलियां, वही मजे, वही आशाइशें, वही आराम, सब दुनियादारी चलती रहे और इज्जत भी मिल जाए, जिल्लत खत्म हो जाए, नहीं हो सकता। मैं ये खास महसूस कर रहा हूं आपके सामने, जो बिल्कुल सरी है अपने मानी में, मुझे इधर उधर की कोई लंबी बात करने की जरूरत नहीं, लंबे थोड़े हवाले और इस्तिदलाल की जरूरत भी नहीं, बात किसी बात अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, यूशिकु अल-उमम मन तदा अलैकुम कमा तदा अल-अकरतु इला कसअतिहा, क़ालू अव بل انتم بيومئذ كثير ولكنكم رساء كرساء السيل. شو روایت حضرت صوبان رضی اللہ عنہ کہ اللہ کے نبی نے کیا فرمایا، آپ نے فرمایا بہت جلد ایسی حالت ہوگی، حالات آ جائیں گے، ایسی حالت ہو جائے گی کہ دنیا کی قومیں تم پر ایسے ٹوٹ پڑیں گی جیسے بھوکے بہت سارے ہوں اور ایک پیالے میں تھوڑا سا کھانا ہو، وہ سب اس پیالے پر ٹوٹ پڑے، तो उस प्याले का क्या हाल करेंगे, उस प्याले के खाने का क्या हाल करेंगे। अल्लाह के नबी ने फरमाया जैसे ये बहुत सारे भूखे एक प्याले पर टूट पड़ते हैं, ऐसे ही दुनिया की कौमें तुम पर टूट पड़ेंगी। सहाबा ने पूछा अल्लाह के नबी ऐसा क्यों होगा, क्या हम बहुत छोटी तादाद में होंगे, तादाद कम होगी, क्वांटिटी कम होगी। अब ये मसला बड़ा पेचीदा है, आज भी क्वांटिटी वाला मसला बहुत ज्यादा चलता है, मेजोरिटी माइनॉरिटी इतना परसेंट हो, परसेंट परसेंट का हिसाब लगाने से कोई फायदा नहीं होने वाला। तो 313 थे लरस्ता था जमाना, ईमान चाहिए, ईमान खालिस तौहीद, खालिस सुन्नत और अमल सालिह चाहिए हमारी जिंदगियों के अंदर, जाकर के जिल्लत खत्म होगी, वरना जिल्लत को दावत देते रहोगे और मदद की उम्मीद लगाए रहोगे तो कहां से मदद आएगी, अल्लाह क्वांटिटी से आएगी। पूरी तारीख बतलाती है कि तादाद से कभी इस्लाम को गलबा हासिल नहीं हुआ है, इस्लाम ईमान की तो ताकत से गालिब आया है, सुन्नत की कुव्वत से, सुन्नत की रोशनी से गालिब आया है, इखलास की मेरे भाइयों और बिल्लाहियत की ताकत से इस्लाम गालिब आया है। इसलिए याद रखें ये जिल्लत और पस्ती इसी वजह से है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सहाबा का वाकया गज़वे हुनैन का, हुनैन का वाकया क्या कहा था सहाबा किराम ने, इससे पहले तो बद्र हुई बड़ी छोटी तादाद थी, उहुद के अंदर भी हम लोग 1:3 थे और फला के अंदर, फला के अंदर सारी जंगों का, आज तो हमारी तादाद बहुत ज्यादा है, आज अगर हम हारे तो तादाद की कमी की वजह से तो नहीं हारेंगे, तादाद बहुत ज्यादा है, लन लुगल हरगिज मगलूब नहीं किए जाएंगे तादाद की कमी की वजह से। यानी क्या मतलब, तादाद बहुत ज्यादा है, आज तो हारने का सवाल ही पैदा नहीं होता, यूं समझ ले आप। ऐसे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु को भी बात पसंद नहीं आई और रब्बे जुल जलाल को भी गजब आ गया है ना, क्या फरमाया अल्लाह तबारक व तआला ने, इज अअजबतकुम कसरतुकुम फलम तुगनि अनकुम मिन अल्लाह शैअ। मेरे भाइयों अल्लाह ताला ने पस्ती का मेरे भाइयों वो सबक सिखाया गज़वे हुनैन के अंदर, तादाद पर तुमको घमंड आ
जाते कि तादाद बहुत ज्यादा है, आज तो कोई हरा नहीं सकता हमको। ताकत तादाद की बात करते हो, ईमान की जरूरत है, ईमान तादाद के नहीं ईमान की जरूरत है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ने क्या फरमाया, अल्लाह के नबी ने फरमाया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, साहब ने पूछा अल्लाह के नबी क्या उस दिन तादाद कम होगी, आपने फरमाया तादाद भी कम नहीं होगी, तुम तो बहुत बड़ी तादाद में हो गए, उस दिन बहुत ज्यादा तादाद होगी तुम्हारी। मेरे भाइयों, मेरे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ने फरमाया मामला असल में यह होगा कि तुम लोग तादाद तो बड़ी होगी तुम्हारी, लेकिन तुम लोग सैलाब के कचरे की तरह, सैलाब के झाग और कचरे की तरह से तुम रहोगे। यानी क्या मतलब, बहुत बड़ी तादाद दिखाई देगी लेकिन फुसफुसे होगे, ताकत नहीं होगी, तादाद दिखाई देगी, गुस्सा उनका गुस्सा सैल सैलाब के कचरे की तरह, सैलाब के ऊपर मैल कुचेल की तरह, सैलाब के ऊपर सड़ी हुई तैरती हुई लकड़ियों की तरह, सुहाशा की तरह होगी। अल्लाह के नबी ने क्या फरमाया, वला यंसअन्नल्लाहु मिन कुल्लि अदुविकुमुल महाबता मिनकुम, अल्लाह तबारक व तआला तुम्हारे दुश्मनों के दिल से तुम्हारा डर निकाल देगा। तुम फुसफुसे हो जाओगे, तुम्हारी वजन ही नहीं तो तुमसे कौन डरेगा, तादाद से डरेंगे, ईमान से डरेंगे, तादाद से नहीं। तुम्हारे दुश्मनों के दिलों से अल्लाह तुम्हारा डर निकाल देगा। तो अंदरूनी मामला है कि नहीं मामला है, अगर जाहिर देखना होता है तो तादाद से देख के घबराते कि नहीं घबराते, अंदर का मसला है, तुम्हारे दुश्मनों के दिलों से डर निकल जाएगा तुम्हारा। क्यों होगा अल्लाह के नबी ऐसा क्यों होगा, दुनिया मौत, दुनिया की मोहब्बत और मौत से नफरत की वजह से। दो बातें बयान फरमाया, दुनिया अल्लाह के नबी ने फरमाया दुनिया की मोहब्बत। बहरहाल अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की और हदीसें, गुनाहों की वजह से जिल्लत रुसवाई पसपाई क्यों होती, गुनाहों की वजह से। गुनाह अल्लाह के नबी ने फरमाया, सुन लो आखिरी बात है, ये लोग शायद ज्यादा वक्त हो रहा मैं खत्म कर रहा हूं, बस एक दो मिनट के अंदर बातें, हमने शुरू में कहा बहुत सारी बातें लेकिन ये बिल्कुल मोटी बातें हैं जो सबके समझ में आने वाली हैं और सबकी जरूरत है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इदा ज़हरा ज़िना वर रिबा फी क़ौमिन फ़क़द अहल्लु बि अन्फुसिहिम अज़ाब अल्लाह, जब किसी कौम के अंदर ज़िनाकारी और सूद जाहिर हो जाता है, जब किसी कौम के अंदर दो गुना खास तौर पर ज़िनाकारी और सूद जब किसी कौम में जाहिर हो जाए, فَقَدْ أَحَلُّوا بِأَنفُسِهِمْ عَذَابَ اللَّهِ, तो यकीनन उस कौम ने अपने ऊपर अल्लाह का अजाब बुला लिया, अपने अजाब को अपने ऊपर अल्लाह के अजाब को अपने अपने ऊपर अल्लाह ताला के अजाब को उतार लिया। यानी क्या मतलब, जब कौम में अंदर जिनाकारी जाहिर हो जाए, सूद जाहिर हो जाए, तो समझ लो कि वो कौम अल्लाह के अजाब को दावत दे रही, और ये कह रही कि अल्लाह अजाब बेच हम मान नहीं रहे, हम सूद खाने पर उतरे हुए, हम जिनाकारी की बात आई, लंबी कहानी है, कहां तक आपको बताया जा सकता है। अलमिया ट्रेजडी मुसीबत सबसे बड़ी, आज जिना की बात आई, हमारी बहनों बेटियों का क्या हाल है, हमारे कौम की बहनों बेटियों का क्या हाल है। मेरे भाइयों, जिनाकारी बदकारी तो अपनी जगह पर मुनकर है, हराम है, इनके साथ उनके साथ अफेयर, रिश्ता, ताल्लुक, कोर्ट मैरिज, भाग जाना, इसके साथ उसके चल रहा है कि नहीं चल रहा, भाई क्या हाल है मुसलमानों की बच्चियों का, क्या हाल है मुस्लिम कौम की बेटियों का। हालत यह है कि इस रास्ते से सिर्फ बदकारी नहीं हो रही है, जिनाकारी नहीं हो रही है, बल्कि इसके नतीजे में ईमान और अकीदे का भी सौदा हो रहा है, मुर्तद हो रही है मुसलमानों की बच्चियां। हालत शहवत हराम जिनाकारी, ये चीज कहां तक ले जाती है इंसान को, कौम की नाक कटती है, अल्लाह नाराज होता है, अल्लाह का गजब उतरता है, इज्जत आबरू पामाल होती है, ये सब कुछ तो होता ही है, उसके अलावा अल्लाह तबारक व तआला की दीन और अकीदे से भी हाथ धो लेती है हमारी बेटियां। कितने वाकयात हैं, मुझे नहीं मालूम यहां के क्या हालात है, आम बात है मेरे भाइयों मेरे बुजुर्गों, लेकिन हालत बहुत रोने की है मुसलमान बच्चियों की, मुसलमान बेटियों की,
मेरे भाइयों, हालत को सुन करके, रिपोर्टें पढ़ करके, मीडिया के दोष पर पे दोष पर सुन करके, यकीनन हमारा सर शर्म से झुक जाता है। मेरे भाई, खून के आंसू रोने की सूरत हाल है, पर कसरत से मुसलमानों की बच्चियां गैर मुसलमान के साथ जा रही, कोई खैरत नहीं, कोई फिक्र नहीं, कोई दीन की फिक्र नहीं, कोई इज्जत आबरू की फिक्र नहीं, किसी के साथ भी ताल्लुकात कायम हो रहा है। कोर्ट मैरिज का रास्ता तो खुला ही हुआ और कुछ हराम खोर बोल भी 500,000 रुपया लेकर के बगैर वली के निकाह पढ़ाने में भी कोई बात नहीं करते, ऐसे लोग भी मौजूद है। और इसके अलावा अब तो यही मसला खत्म हो गया, अजनबी बगैर निकाह के इसके साथ उसके साथ फरार हो जाने का जो मसला है, लड़कियों का बगावत करने का जो मसला है, ये बगावत का मामला आज मुसलमान बच्चियों का मुसलमान लड़कों के साथ नहीं बाकी बचा, इस हद तक नहीं बाकी रहा। आज तो यहूदी, ईसाई, हिंदू, क्रिश्चियन, बुद्धिस्ट, किसी के साथ मुसलमान बच्ची जा रही। गुरु भाई, बहुत बड़ी फितने का मसला है, बड़ी आजमाइश का मसला है। और अब आप बताइए, आजादी के नाम पर क्या इसकी भी गुंजाइश दी जा सकती है कि हर बच्ची आजाद है, अपनी मर्जी से जहां वो जा सकती है, पाली हो चुकी है। मेरे भाई, हम लोग अल्लाह के दीन के पाबंद है, ऐसे लोग भी हमें मिले हैं इस मसले में कि कुछ अल्लाह के बंदों ने जाकर के माँ बाप से रिक्वेस्ट किया, मेरे भाइयों, माँ बाप, इस बच्ची के बाप, इस बच्ची की माँ, भाई, अल्लाह वास्ते आज की तारीख डिक्लेयर हुई है कि उसका कोर्ट मैरिज होने वाला है, आप लोग कम से कम दखल दो, कोशिश करो, शायद ये रुक जाए, वरना ये बच्ची अपने ईमान और अकीदे से बेदखल हो जाएगी, मुर्तद हो जाएगी। माँ बाप ने कहा, हमको सब मालूम है, हमें रिपोर्ट मत दो, हमको मालूम है, हम जानते हैं, हमारी मर्जी से वो निकाह हो रहा है, आजाद है, उसकी मर्जी वो जहां चाहे करे, आपको इतनी ज्यादा फिक्र क्यों है? अगर हमको हमारी बच्चे की ईमान और अकीदे की फिक्र नहीं है, उसको खुद अपने बारे में फिक्र नहीं, तो आपको इतनी फिक्र क्यों ज्यादा है? मेरे भाई, क्या है, ऐसे हालात में अल्लाह की मदद आएगी, अल्लाह की तरफ से इज्जत मिलेगी, शान शौकत मिलेगी, वलिल्लाहि इज्जत वली रसूलिहि वलिल मोमिनीन, इज्जत अल्लाह के लिए, उसके रसूल के लिए, ईमान वालों के लिए। मेरे भाइयों, गुरु बुजुर्गों, बहुत सारी बातें हैं, ये चंद बातें हैं उन बातों में से जो हमें आपके सामने अर्ज करना था, बजाय इसके कि हम जल्दी जल्दी 10 बातें बयान करते, उससे ज्यादा मुनासिब ये रहा कि चंद बातें जरा वजाहत से आपके सामने आ गई। अल्लाह से दुआ करते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला हमें इस दौर में जिल्लत और रुसवाई के, पस्ती और पसपाई के इन चंद असबाब पर अल्लाह ताला गौर करने की तौफीक अता फरमाए, आमीन रब्बिल आलमीन। और अल्लाह अज़्ज़ोजल हमें आपको तौबा करने, रुजू करने, पलटने की तौफीक अता फरमाए, क्योंकि इसका कोई हल नहीं है, इस जिल्लत से निकलने का कोई रास्ता नहीं है। वह नहीं तो फरमाया, वला यंज़िउहू अनकुम हत्ता तरजिउ इला दीनिकुम, अल्लाह तबारक व तआला इस जिल्लत को तुमसे नहीं खींचेगा, नहीं हटाएगा, जब तक कि तुम अल्लाह के दीन की तरफ वापस पलट करके नहीं आ जाओगे। अल्लाह ताला हमें अपने दीन की तरफ पलट कर आने की तौफीक अता फरमाए, हमारी जिंदगियों में दीन रचा बसा हुआ हो, रिवायत नहीं हो, हवाले नहीं हो, सिर्फ और सिर्फ मेरे भाइयों दावे नहीं हो इस्लाम के, सच्चे सही मानों में सच्चे इस्लाम के आलम बरदार हम बन करके रहें, हमारी तौहीद खालिस हो, हमारी सुन्नत खालिस हो, बिदात से, मुनकरात से, मासी से, शिर्क से, इल्हाद से, बेदीनी से और हर तरह की जिंदगीयत से अल्लाह ताला हमें आपको बचने की तौफीक अता फरमाए, हमारे कारोबार को अल्लाह ताला हलाल कर दे, हम हलाल पर इत्तेफा करने वाले बन जाएं। इंसान को माल की लालच, माल की हम जाने कहां तक लेकर के जाती है, तो सारी तमीज खत्म कर देता है, इनकम की फिक्र करता है बस, और जिनाकारी बदकारी का जो आलम आपका चल रहा है उसके बहुत सारे पहलू हैं, हमारे नौजवान बच्चे भी बहुत कुछ बदकारियों के रास्ते पर चल पड़े हैं, मीडिया ने सारे फासले खत्म कर दिए, सारी चीजों को मेरे भाइयों इस तरह से समेट करके प्राइवेट कर दिया है कि कोई इसका कोई रास्ता भी नहीं है कि इसकी रोकथाम आसानी से की जाए। अगर अल्लाह तबारक व तआला का खौफ न हो तो दुनिया की कोई ताकत इस पर कंट्रोल नहीं कर सकती है, अल्लाह के खौफ का एहसास होना चाहिए। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला हमें इज्जत और शान शौकत की तरफ आने की तौफीक अता फरमाए, सरबलंदी की जिंदगी जीने की तौफीक अता फरमाए। वला तहिनू वला तहज़नू वअंतुमुल अअलून इन कुंतुम मुमिनीन, न तुम पस्त हो न तुम ज़लील हो, और अल्लाह ताला ने आगे क्या फरमाया, ना तो तुम गम करो, तुम ही बुलंद होगे इस शर्त के साथ कि तुम मोमिन रहो, सच्चा मोमिन बनने की तौफीक अता फरमाए, आमीन रब्बिल आलमीन। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व बारक अला नबीना मुहम्मद व अला आलिही व सहबिही अजमईन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।